जैसा कि मौसम तब्दील हो रहा है, सब बच्चे बीमार हैं। खुश्क मौसम की वजह से सूखी और खुश्क खांसी बच्चों को रात को सोने नहीं देती। इसके 2 हल मैं आज आपको बताऊंगी। सबसे पहला तो ये कि जब बच्चे सो जाएं तो उनके पैरों के तलों के नीचे विक्स बाम या जो भी बाम आप यूज़ करते हो वो लगा के पतले से कॉटन के सॉक्स पहना दें। इंशाल्लाह खांसी उसी वक्त रुक जाएगी। दूसरा, अगर आपके पास ह्यूमिडिफायर मौजूद हो तो उसमें 1 ड्रॉप यूकलिप्टस ऑयल डालकर रात को चलाएं। और अगर ह्यूमिडिफायर मौजूद ना हो तो कमरे में पानी का एक बर्तन भर के रख दें और पंखे के नीचे उसे रखें ताकि कमरे में से खुश्की ख़त्म हो जाए। इससे खांसी फ़ौरन रुक जाती है।